اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم عزیز بزرگ اور دوستو معزز سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العزت کا بے حد فضل کرم احسان شکر کہ جس رب ذوالجلال نے اس پرفتن دور کے اندر اس گئے گزرے دور کے اندر ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی کہ ہم سب اس کے اس باگھر کے اندر حاضر ہوئے اللہ سے دعا کریں اللہ ہماری حاضری کو بے حد قبول فرمائے ہمارے لیے دنیا کے اندر ہدایت کا اور آخرت کے اندر نجات کا بخشش کا مغفرت کا ذریعہ بنائے محترم بزرگوں اور دوستو جیسا کہ ہم سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ آج اسلامی مہینوں کے اعتبار سے شوال کا مہینہ چل رہا ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ حضرات کو الحمدللہ میری اس عادت سے واقفیت حاصل ہوگی کہ آپ بہت سالوں سے ہمیں سنتے آ رہے ہیں ہم جب بھی انشاءاللہ بات کرتے ہیں تو مہینے کے اعتبار سے بات کرتے ہیں جیسے محرم کا مہینہ چل رہا ہوتا ہے تو ہم محرم الحرام کے فضائل آپ کے سامنے لاتے ہیں سفر کا مہینہ ہوتا ہے تو اس کو فضائل جو بھی مہینہ چل رہا ہوتا ہے اسی مہینے کو مد نظر رکھ کر ہم آپ کے سامنے حاضری دیتے ہیں محترم بزرگ اور دوستو آج شوال کا مہینہ چل رہا ہے اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے کے اندر عظیم شان جنگ ہوئی ہے جسے جنگ احد کہتے ہیں یہ وہی شوال کا مہینہ چل رہا ہے جس مہینے کی 15 تاریخ کو اسلام کی عظیم شان جنگ ہوئی ہے جسے جنگ احد کہتے ہیں محترم بزرگ اور دوستو علماء فرماتے ہیں احد جو ہے اصل میں احد ہے احد اصل میں کیا ہے احد ہے اس لیے کہ ایک احد پہاڑ ہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا ذکر کرتا ہے وہ اس چیز کا سبق دیتا ہے کہ میں اتنا بڑا ہوں تو پھر مجھے بنانے والا کتنا بڑا ہوگا تو اس لیے فرمایا احد جو ہے وہ اصل میں احد ہے اور فرمایا کہ احد پہاڑ کا قیامت کے دن اللہ جنتیوں کے سامنے ذکر کرے گا اور علماء فرماتے ہیں کہ احد پہاڑ کے نیچے سونا ہی سونا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے کہ مسلمان قیامت تک آنے والا مسلمان احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے یعنی اللہ کے رستے میں دے اور میرا صحابی جو ہے اس کی مٹھی بھر کر اللہ کے رستے میں دے دے تو اس کا احد پہاڑ کا سونا اس سے میرے صحابی کا جو کی روٹی خیرات جو کی مٹھی جو ہے وہ خیرات کرنا زیادہ معنی رکھتی ہو اس سے بڑھ جائے گا
क्योंकि कहां सहाबी और कहां इंसान आम इंसान। मोहतरम हजरात, ये जो शवाल का महीना चल रहा है, इस महीने के अंदर जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्माशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के साथ निकाह फरमाया था। और मोहतरम बुजुर्गों, ये वो महीना है जिस महीने के बारे में मुशरिकीन मक्का ये अकीदा रखते थे कि शवाल के अंदर, शवाल जो है वो मनहूस महीना है, लिहाजा शवाल के अंदर शादी नहीं करनी चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमा दिया, ना मेरा कोई महीना मनहूस है, ना ही मेरा कोई हफ्ता मनहूस है, और ना ही मेरा कोई दिन मनहूस है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने इस महीने के अंदर शव्वाल के अंदर अम्माशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के साथ निकाह फरमाया। उसके बाद मुशरिकीन ने मक्का का जो अकीदा था कुफरी अकीदा वो बदल साबित हुआ। जो मैंने आयात आपके सामने खुतबे के अंदर तिलावत फरमाई है, इन आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत जंगे उहद का वाकया बयान फरमाते हैं। फरमाया चौथे पारे के अंदर, वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता, के जो लोग मेरे रास्ते के अंदर मारे जाए, शहीद हो जाए, ज़बह कर दिए जाए, बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम युर्ज़कून। फरमाया पहले, वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता, जो लोग मेरे रास्ते के अंदर मारे जाए उनको मुर्दा ख्याल मत करो, बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम युर्ज़कून, बल्कि वो जिंदा है, अल्लाह उन्हें रिज़्क अता फरमा रहा है। आगे फरमाया, वयस्तबशिरून बिल्लज़ीना लम, आगे फरमाया, फरीहीन बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फज़ल, अल्लाह ने जो उन शहीदों को नियामतें दी, जो उन पर फजल फरमाया, उसके बाद वो खुश है, वो राजी है, और इतने खुश है कि दुनिया में ऐसे कभी खुश नहीं हुए। वो यार वेट अलग और चंदा सारा कुछ को मान दे। तो मोहतरम हजरात, फरमाया कि कल कयामत के दिन अल्लाह शहीदों से पूछेगा। हदीस के अंदर आता है, अल्लाह शुहदा से पूछेगा, जन्नत के अंदर पूछेगा, बताओ आप मुझसे क्या चाहते हो? तो शहीद लोग कहेंगे, या अल्लाह हमें किसी चीज की जरूरत नहीं है। अल्लाह फरमाएगा, मुझसे जन्नत मांग लो, मुझसे कोई आला मकाम मांग लो, मुझसे जन्नत की नहरें मांग लो, मुझसे जन्नत की नियामतें मांग लो, या मुझसे जन्नत का कुछ और चीज मांग लो। तो लोग कहेंगे, या अल्लाह हमें किसी की जरूरत नहीं है। तो अल्लाह फरमाएंगे, तुम जन्नत का सबसे आला मकाम मांग लो। कौन है? रिजवान। जन्नत का जो सबसे आला मकाम है वो मकाम रिजवान है। रिजवान अरबी में खुशी को कहते हैं, खुशी वाला घर, तरोताजगी वाला घर और अच्छी जगह वाला घर। लेकिन इस्तिलाए शरीयत से मुराद, रिजवान से मुराद वो घर है जहां पहुंचने के बाद इंसान की सारी आरजुएं खत्म हो जाती है। तो फरमाया, तुम मकाम रिजवान मांग लो। तो जन्नती कहेंगे, या अल्लाह, वो शहीद लोग कहेंगे, या अल्लाह हमें मकाम रिजवान की जरूरत नहीं, जन्नत की नियामतों को जरूरत नहीं, जन्नत के आला मकाम की जरूरत नहीं, जन्नत की नहरों की जरूरत नहीं, और जन्नत की हूरों की भी जरूरत नहीं। तो फरमाया, तमाम शहीदों की अरवाह को जमा करके अल्लाह पाक पूछेंगे, फिर बताओ तुम्हें किस चीज की जरूरत है। हालांकि अल्लाह को नहीं पता ही नहीं किसकी जरूरत है, पता है, हमें सबक लिया जा रहा है। अल्लाह पूछेगा उनसे, बताओ तुम्हें किसकी जरूरत है। बुजुर्गो, शहीदों की तमन्नाएं सुनो, शहीदों की आरजुएं सुनो। शहीद कहेंगे, या अल्लाह, हमें जन्नत की हूरें नहीं चाहिए, जन्नत के आला मकाम नहीं चाहिए, जन्नत की नियामतें नहीं चाहिए। या अल्लाह, हमारी तमन्ना बस ये है, तू हमें वापस दोबारा दुनिया के अंदर भेज दे, हम दोबारा तुम्हारे रास्ते के अंदर शहीद हो जाए। क्योंकि जो मजा आपके रास्ते में गर्दन कटवाने में है, आपके रास्ते में खून बहाने में है, वो मजा जन्नत में भी नहीं है। बस वो कहेंगे, या अल्लाह, हमारी एक आरजू है, हमें दोबारा वापस भेज, हम दोबारा तुम्हारे रास्ते के अंदर
अंदर शहीद हो जाए, फिर वापस भेज, फिर शहीद हो जाए। इसी तरह हमारी जिंदगियां बीत जाए, हम दोबारा दुनिया के अंदर जाते रहे, आपके रस्ते के अंदर दोबारा शहादत को नोश फरमाते रहे। ये हमारी आरज़ू है। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का मुबारक फरमान है, शहादत कई किस्मों पर होती है। एक वो शहीद हुआ जो मैदान जंग का शहीद है, जो खुद लड़ता था, लड़ते लड़ते शहीद हो गया और शहीद हुआ इस्लाम के खातिर, दीन के खातिर, दीन की हिफाजत के लिए, दीन के तहफ्फुज के लिए और दीन की बका के लिए। फरमाया ये सबसे आला शहीद है। शहादत की कई किस्में हैं। एक आदमी को बिला वजह किसी ने मार दिया रस्ते के अंदर, वो भी शहीद है। एक आदमी एक्सीडेंट के अंदर मार गया, वो भी शहीद है। एक आदमी जहाज के अंदर सफर करते हुए तबीयी मौत मार गया, वो भी शहीद है। एक आदमी ताउन की बीमारी के अंदर मार गया, वो भी शहीद है। एक आदमी वतन की हिफाजत करते हुए मार गया, वो भी शहीद है। एक आदमी माल की हिफाजत करते हुए मार गया, वो भी शहीद है। लेकिन आला शहीद वो है जो इस्लाम की खातिर शहीद हुआ। यहां से बसा औकात अल्लाह हिफाजत फरमाए। कोई सैर करने के लिए चला गया, समझ लो पिकनिक चला गया, उसने जहां वहां पहुंचने के बाद डांस की, नाच गाना किया, तो उसके बाद जब वो वापस आ रहा था तो मर गया, तो हमारे घर वाले कहते हैं शहीद हो गया, शहीद हो गया। कहते हैं या नहीं हमारे माशरे के अंदर, शहीद हो गया। क्या कहा था, पिकनिक सैर करने, और करके क्या मरा है, अल्लाह को नाराज। लोग कहते हैं हमारे घर वाले शहीद हो गया। शहादत इतनी आसान चीज नहीं है बुजुर्गों। शहादत के अंदर इंसान अपनी जान का नजराना पेश करता है और कुर्बानी के जरिए से, ये जो ईद अज़हा आ रही है, ये कुर्बानी का मौका आ रहा है, तो इस कुर्बानी के मौके पर अल्लाह हुक्म देता है बंदूकों के, अपने बकरों के गलों के ऊपर छुरियां चलाओ, अपने पैसों के ऊपर छुरियां चलाओ, क्योंकि माल की और पैसों की मोहब्बत इंसान के दिल में होती है। लिहाजा फरमाया पहले माल के ऊपर छुरी चलाओ और उसके बाद पैसों के ऊपर छुरी चलाओ, ताकि तुम्हें अपनी जान का नजराना पेश करते हुए आसानगी हो। बकरों के गलों के ऊपर छुरियां चलाओ, पैसों के ऊपर छुरियां चलाओ, ताकि तुम्हें जान का नजराना पेश करते हुए आसानी हो जाए, उसका सबक मिल जाए, ताकि तुम जान भी अल्लाह के रस्ते के लिए आराम से, अल्लाह के दीन के खातिर आराम से कुर्बान कर पेश कर दे। बुजुर्गों, जो शहीद होता है वो बड़ी ही आजमत का हामिल होता है। आज हम उस शहीद के बारे में जिक्र करने जा रहे हैं जो तमाम शुहदा का सरदार है, जिसका नाम है हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु। हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दौर के अंदर, मुबारक जमाने के अंदर शहीद हुए हैं। और वो शहीद हुए हैं जो खुद मैदान जंग के अंदर जाकर शहादत को नोश फरमाया है। तो अमीर हमजा हुजूर के जमाने में शहीद हुए तो नबी अलैहिस्सलाम की मुबारक जुबान से निकला सय्यदुश्शुहदा, मेरा चाचा हमजा तमाम शहीदों का सरदार है, कयामत तक जितने भी शहीद होंगे सारों का सरदार मेरा चाचा है हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु। हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु को जंगे ओहद के अंदर शहीद किया गया। अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु के ऊपर जब हमला किया गया, हमला करने वाला कौन था, वैशी बिन हर्ब हिंदा का गुलाम, और हिंदा कौन थी, अबू सुफियान की बीवी थी। इसने इनको शहीद किया, क्यों किया, वजह क्या थी। जंगे बदर के अंदर अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हिंदा के बाप को, हिंदा के चचा को, हिंदा के भाई को शहीद किया था। उसने भी कहा था कि मैं भी अमीर हमजा का कलेजा चबाऊंगी, तब जाकर मुझे सुकून मिलेगा। कुछ लोग हैं ना माशरे के अंदर जिनका मिजाज यही होता है, जिद के ऊपर डट जाना, ये मैं काम करा कर ही रहूं। तो वैशी बिन हर्ब हिंदा का गुलाम था। वैशी बिन हर्ब से हिंदा ने कहा मैं तुझे आजाद कर दूंगी, तुझे इनाम दूंगी, तू अमीर हमजा का कलेजा लाकर मुझे दे। इसने
आजादी की लालच में आ गया वैशी बिन हर्ब, इनाम की लालच में आ गया वैशी बिन हर्ब, अल्लाह हिफाजत फरमाए इसके इनाम की लालच में, अल्लाह हिफाजत फरमाए। बसा औकात ईमान वाले ईमान बेचने पर तैयार हो जाते, हमें पैसा मिल जाए ईमान जाता है जाने दो, औरत कहती है पैसा मिलता रहे इज्जत जाती है तो जाने दो, अल्लाह हिफाजत फरमाए, इनाम की लालच बड़ी बुरी लालच है। तो वैशी बिन हर्ब ने चाहा, कौन नहीं चाहता मैं आजाद हो जाऊं, तो इसने चाहा कि मैं आजाद हो जाऊं, इस लालच में आकर इसने अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु के ऊपर हमला किया, वार किया मैदान उहद के अंदर। और ये उहद का पहाड़ हजरत हाजी साहिबान जो हज के लिए जाते हैं उन्होंने देखा होगा, उहद का पहाड़ मदीना से 4-5 मील के फासले पर है। ये जंगे उहद इसी पहाड़ के ऊपर जंगे उहद हुआ है, ये जंग की लड़ाई, ये लड़ाई उहद पहाड़ के ऊपर लड़ी है इसलिए इसे जंगे उहद कहा जाता है। ये मदीना से 4-5 मील के फासले पर है जो उहद का पहाड़। तो इसने हजरत अमीर हमजा के ऊपर वार किया, हमला किया, अमीर हमजा शहीद हो। फिर इन्होंने इसकी लाश को, हमजा की लाश को वैशी बिन हर्ब ने पहाड़ से घसीट कर नीचे लाया, लाने के बाद सीने के ऊपर चढ़ गया, उसके बाद तलवार से सीना चाक किया, चाक करने के बाद उनका कलेजा जो था उसको निकाला, और बुजुर्गो नाक भी काटा, आंखें भी निकाली, हाथ भी काटे, गर्दन भी काटी, टांगे भी काटी, पांव भी अलहदा किया, मुसला कर दिया अमीर हमजा की लाश को। हजरत अमीर हमजा शहीद हो जाते हैं। और ये अमीर हमजा थे कौन? जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा। और वो चचा जब अबू जहल ने हुजूर का रास्ता रोका था, हुजूर को काबा से निकाला था, तो इसी हजरत अमीर हमजा ने काबा के अंदर हुजूर को बिठाया था और बिठा कर कहा था मेरे भतीजे तुम यहाँ बैठ जाओ, अब मैं देखता हूँ अबू जहल तुम पर कैसे वार करता है। तो हुजूर ने फरमाया था आपका ये तसल्ली देना मुझे इत्मीनान नहीं दिलाता, मैं खुश तब हूंगा जब आप मेरा लाया हुआ दीन कबूल करोगे। उस वक्त अमीर हमजा इस्लाम के अंदर नहीं आए थे। तो कहा आपका भतीजा अपने चचा से उस वक्त राजी होगा जब उसका चचा उसका लाया हुआ उसके भतीजे का लाया हुआ दीन कबूल करेगा। अमीर हमजा खड़े हो गए, खड़े होकर कहा भतीजे आपका कलाम मुझ पर असर कर रहा है, लिहाजा पढ़ाओ मुझे कलमा, मैं इस्लाम के अंदर आता हूँ। अमीर हमजा ने वही कलमा पढ़ा, इस्लाम के अंदर आ गए। अमीर हमजा जब शहीद हो गए, हुजूर को इत्तला मिली कि हमजा को शहीद कर दिया गया, हुजूर ने फरमाया हमजा की लाश को लाओ। लोगों ने कहा लाश कैसे लाऊं, लाश का तो मुसला हो चुका है, आंखें अलायदा है, नाक कटा हुआ है, हाथ अलायदा है, पांव अलायदा है, सीना कटा हुआ निकाला हुआ है, कैसे लाएं? तो बुजुर्गो अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की लाश के 12 टुकड़े हुए थे, बोरी में डालकर टुकड़ों को गोश्त को जमा करके लाए। हुजूर ने जब देखा पहले तो नहीं पहचाना, फिर देखा आंखें अलायदा है, हाथ भी कटे हुए हैं, सुबार भी कटी हुई है, नाक कटा हुआ है, पांव भी कटे हुए, टांगे भी कटी हुई है, सीना भी चाक किया गया है, तो क्या गुजरी होगी उस वक्त उस भतीजे पर जिसके चचा की लाश का मुसला बनाया गया था, किस परेशानी के अंदर मुब्तला हुआ होगा पूरी दुनिया का सरदार। लेकिन बुजुर्गो जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अमीर हमजा की लाश पर मातम नहीं किया, क्योंकि मातम की जरा बराबर भी इस्लाम के अंदर गुंजाइश नहीं है। हुजूर चाहते तो मातम कर सकते थे, अश्क बहा सकते थे, सीना पीट सकते थे, मगर ऐसा नहीं किया, क्योंकि इस्लाम के अंदर जरा बराबर भी मातम की गुंजाइश किसी भी सूरत के अंदर नहीं है। फिर इनको इतला मिली कि आपकी फूफी यानी हजरत अमीर हमजा की सगी बेन हजरत सफिया अपने भाई का लाशा देखने जा रही है, आपने पैगाम भेजा उसको रोक दो, वो लाश देकर बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। लाश कहाँ थी बेचारे के 12 टुकड़े किए गए थे, और टुकड़ों को बोरी के अंदर भरा गया था और फिर बाकी लाशों के साथ रखा गया था। कहा उसको रोक दो, वो भाई का जनाजा देकर बर्दाश्त
नहीं कर सकेगी। ऐसा न हो मातम करते, ऐसा न हो सीना पीटने लगे, बाल अपने उखाड़ने लगे, अपना सर मारने लगे, उसको रोक दो कि वो भाई का लाशा देकर बर्दाश्त नहीं कर सकी। बहन रुक के मुझे बताओ बुजुर्गो, उसकी जगह आज की औरत होती तो ये ना कहती जी ये कौन सी शरीयत है जिसके अंदर अपने सगे भाई का चेहरा देखना मना किया गया है, ये कौन सा नया दीन तुमने लाया, ये कैसी शरीयत है, ये कैसा इस्लाम है जिसके अंदर अपने भाई का चेहरा देखना जायज नहीं दिया गया, करार नहीं दिया, ये कैसी शरीयत है। और फिर कहती अल्लाह हिफाजत फरमाए अगर ऐसी ही शरीयत है, ऐसी शरीयत की हमें जरूरत नहीं, ये मेरा सगा भाई है, मैं इसका चेहरा जरूर देखूंगी। यहाँ हमने भी मुंह देखना रस्म बना लिया। और बुजुर्गो मैं मेंबरे रसूल से कहता हूँ वल्ला सबसे ज्यादा हमें मौका मिलता है मुंह देखने का, मिलता है या नहीं, गुस्ल देते वक्त, जनाजा पढ़ाते वक्त हम नहीं देखते, और मुंह देख ही कर दुआ दी जाती है अल्लाह तुम्हें बख्शे, इसके बगैर नहीं दुआ दी जा सकती, उसको यहां तक नंगा करने के बाद ही मगफिरत की दुआ दी जा सकती है। क्यों हम लोग शरीयत को नहीं समझते, कहीं शियो शरीयत के मिजाज को हम पामाल करते हैं, क्यों दीन के ऊपर खड़ा नहीं होते, इतना कुछ मालूम होने के बाद, इतने बयानात होने के बाद मोबाइलों के जरिए से बयान सुनते हैं, इज्तमाओं के अंदर बयान सुनते हैं, जुम्मा के खुतबा के अंदर बयान सुनते हैं, ईदेन के मौके पर बयान सुनते हैं, जनाजे के मौके पर बयान सुनते हैं, अमल का नाम निशान नहीं, कब अमल करेंगे हम लोग, कब अपने आप को बदलेंगे। फिर जिसका कुछ नहीं लगता वो भी आकर कहता जी मेरा दोस्त था, मुझे इसका आखिरी बार चेहरा देखने दो, जब जिंदा था तुमने उसे एक मर्तबा फोन करके भी नहीं पूछा तुम्हारा क्या हाल है, अब मर गया तुम इसके साथ रिश्ते जोड़ने आ जाते हो, बल्कि उस वक्त तो अपना रिश्ता खत्म हो जाता है, गैर रिश्ते जोड़ते हैं, मेरा दोस्त था, मेरा फला था, मेरा फला था। हम समझे बुजुर्गो अल्लाह के वास्ते समझे, दीन को समझे, शरीयत को समझे, शरीयत के मिजाज को समझे, हम क्या कर रहे हैं, क्या हमारे अंदर अभी भी जहालत मौजूद है, इतना इस्लाम का दौर होने के बावजूद कब हम अमल पैरा होंगे इस्लाम के ऊपर, दीन के ऊपर, शरीयत के ऊपर, जो बातें हम सुनते हैं इनके ऊपर। इसके बुजुर्गो अपना मिजाज बदलने की कोशिश करें, मुकम्मल दीन के ऊपर खड़े हो जाए, जो चीज शरीयत कहती है करो उससे उसको करो, जिससे रोकती है उससे रुक जाओ। यहाँ एक बेचारे को अपना कुछ नहीं होता पास चारम देने के लिए, बस्ती वाले हमसाए वाले कहते हैं जी अब तुम नहीं दोगे तो लोग क्या कहेंगे, तुम्हें कुछ बना ही नहीं, इसलिए लिहाजा दो। हमारे बाप दादा यूं किया करते थे, तुम क्यों बदलते हो? तो फिर हम इसके जवाब में कहते हैं आपके बाबा माँ बाप दादा परदादा तकवे वाले भी थे, तुम्हारे अंदर तकवा क्यों नहीं है? हमारे पुराने घर की औरतें अच्छा लिबास पहना करती थी, शरीयत के मुताबिक पहना करती थी, हमने आज की बेटी को क्यों गैर शरी लिबास पहना दिया? इस एतबार से तुम क्यों नहीं चलते उनके कहने पर? तुम्हारी दादी ने तुम्हारी माँ ने अच्छा लिबास पहना था, शरीयत के मुताबिक पहना था, हमने आज की बच्ची को गैर शरी लिबास क्यों पहनाया? खराफात ही के मामले में हम कहते हैं हमारे बाप दादा यूं किया करते थे, दीन के बारे में भी कभी देखा करो। मैंने एक मरतबा सुना है एक आदमी जो था शायद हमारे गांव का ये कहीं का यही हमारे देहातों का, कि वो बकरी का दूध नहीं पीता था इस वजह से कि हो सकता है किसी गैर के जमीन से चर कर आई हो, लिहाजा इसका दूध मैं नहीं पीऊंगा। तो ऐसे भी लोग थे। तुम्हारे अंदर तकवा क्यों नहीं है? तुम्हारे अंदर परहेजगारी क्यों नहीं है? खराफात ही के मामले में हमारे बाप दादा यूं किया करते, बुजुर्गो बदलो अपने आप, शरीयत के ऊपर खड़े हो जाओ, फिर अल्लाह की लाठी जब परस्ती है ना तो बे आवाज होती है। फिर वो कहते हैं सुकी उता सिनी भी रगड़ेंगे दिए, इसलिए बदले बदलो अपने आप, शरीयत के मिजाज को समझो। कब समझेंगे हम लोग इतना कुछ होने के बावजूद, कब समझेंगे? अगर चारों तरफ फितनों का दौर है, अल्हम्दुलिल्लाह चारों तरफ इस्लाम का भी दौर है, चारों तरफ से बयानात आते हैं सुनने के लिए मगर अमल हम नहीं करते। इसलिए बुजुर्गों अमल पैरा होने का जज्बा बनाए, अमल करने का मिजाज बनाए, सुने कम पढ़े कम अमल ज्यादा करने की कोशिश करें। तो खैर जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
خوبی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بھائی حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لاش کے پاس پہنچ جاتی ہے. کہا اس کے چہرے سے کپڑا ہٹاؤ, کپڑا ہٹایا گیا. ہائے آنکھیں علیحدہ تھی, زبان کٹی ہوئی تھی, ناک کٹا ہوا تھا, کلیجہ جو تھا نکالا گیا تھا, پاؤں الگ تھے جسم سے, ٹانگیں الگ تھی, لاش کا مسلہ بنا دیا تھا ان ظالموں نے. اور پھر دیکھنے کے بعد پتہ ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا؟ کہا اگر جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رونے سے منع نہ کیا ہوتا, آج امیر حمزہ کی بہن اتنا روتی کہ اس کی بہن کی آنکھوں سے نکلے ہوئے آنسو اس کے بھائی امیر حمزہ کے غسل کے پانی کے لیے کافی تھے. اگر منع نہ کیا ہو گیا ہوتا رونا. یہ عورت کہتی ہے مجھے کھل کر رونے دو, یعنی مجھے چھوڑ دو, میں بال اکھاڑوں, سینہ پیٹوں, سر پٹکوں زمین پر, مجھے چھوڑ دو. بزرگوں میں اکثر حالات کو دیکھ کر آپ کے سامنے باتیں کہتا رہتا ہوں, پتہ نہیں آپ کو کیسی لگتی ہوں گی لیکن حقیقت ہے. دیکھو ہمارے گھر کے اندر فوتگی ہوتی ہے, اس وقت ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یہ دکھ آج تک کسی کو آیا ہی نہیں. یہی بات ہے, ایسا لگتا ہے جس کے اندر گھر کے اندر کوئی مرنا ہے سب نے مر جانا ہے. جس کے گھر کے اندر کوئی مر جاتا ہے تو اس وقت اس کے گھر والوں کو ایسا لگتا ہے یہ وہ دکھ ہے جیسے کائنات میں آج تک کسی کو نہیں ملا, شاید سب سے پہلے میرے ہی گھر کے اندر اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی انٹری ہوئی ہے. ایسا مزاج بن جاتا کریں مجھے چھوڑ دو, کھل کر رونے دو, مجھے بین کرنے دو, مجھے ماتم کرنے دو. پھر اللہ حفاظت فرمائے کیسے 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 کفری الفاظ ہمارے گھر کی خواتین کہتی ہیں. ایک مرتبہ ایک جنازے پر ہم دے نام نہیں لوں گا, ایک عورت کہہ رہی تھی کہ وہ ایک مرد تھا وہ مر گیا تھا, اس کے گھر والی عورتوں کو تسلی دے رہی تھی. تسلی کیا تھی کہ آپ صبر کرو, آپ کے شوہر کی موت پیغمبروں سے بھی اعلیٰ ہوئی ہے. نعوذ باللہ من ذالک, اللہ کی قسم میں میرے رسول سے کہتے ہیں کہ آپ صبر کر لو, رو مت, آپ کے شوہر کی, آپ کے گھر والے کی موت پیغمبروں سے بھی اعلیٰ ہوئی ہے. ایسی موتیں پیغمبروں کو بھی نہیں ہوتی جیسے آپ کی شوہر کو موت نصیب ہوئی ہے. اللہ حفاظت فرمائے, عام بندے کو پیغمبر سے اعلیٰ کر دیے ان ظالموں نے مگر پتہ ہی نہیں شریعت کا. بزرگوں سارے صحابہ مل کر پیغمبر کے جوتوں کے برابر نہیں ہو سکتے, اور تابعی مل کر صحابی کے برابر نہیں ہو سکتا. ہم نے عام انسان کو پیغمبروں سے اعلیٰ بنا دیا, کیا ہو گیا ہے ہمیں, ہم کیوں نہیں سمجھتے؟ اور پھر اپنے گھر کی خواتین کو کیوں نہیں سمجھاتے؟ ٹھیک ہے اس کا شوہر نیک تھا, متقی تھا, پرہیزگار تھا, تقوی والا تھا, تہجد گزار تھا, عوابین جاشود کا پابند تھا, روزوں کا پابند تھا, لیکن نبی سے اعلیٰ تو نہیں ہو سکتا. کیوں ہم نہیں سمجھتے؟ پھر کیوں گھر کی خواتینوں کو دین نہیں سمجھا؟ اگر سمجھایا ہوتا واللہ یہ نوبت نہ آتی, مگر ہماری کمزوری ہے نہیں سمجھاتے. اس لیے بزرگوں میں نے آیت اس احادیث مبارکہ پڑھی تھی خطبے کے اندر, اللہ کے نبی کا فرمان ہے بلغ عنی ولو آیا, تمہارے پاس اگرچہ ایک آیت بھی ہے تم کیا کرو دوسرے تک پہنچاؤ. ہم یہاں سے سنے جہاں سے سنے اچھی بات, دین کی صحیح بات سننے کو مل رہی ہے, پھر بزرگوں گھر والوں کو سمجھائیں, گھر کی خواتینوں کو سمجھائیں. بزرگوں جب امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن نے جا کر چہرہ دیکھا تو لاش کے 12 ٹکڑے ہوئے تھے. اس موقع کے اوپر بھی بزرگوں حضرت صفیہ ماتم کر سکتی تھی یا نہیں کر سکتی؟ کر سکتی تھی مگر نہیں کیا, کیونکہ اسلام کے اندر اس کی گنجائش ہی نہیں. اگر ماتم جائز ہوتا تو صفیہ اپنے بہن بھائی امیر حمزہ کے جنازے کے اوپر لاش کے اوپر ماتم کرتی. اگر ماتم اسلام کے اندر جائز ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا امیر حمزہ کی لاش کے 12 ٹکڑے دے کر ماتم کرتے. ماتم جائز ہوتا تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد ان کے بیٹے حسن حسین ماتم کرتے. ماتم جائز ہوتا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد صحابہ ماتم کرتے, لیکن انہوں نے نہیں کیا. اس لیے کہ ماتم اسلام کے اندر 0% بھی برابر اس کی گنجائش نہیں ہے. ہم سمجھے اللہ کے لیے, سمجھے دین کو, سمجھے ہماری گزارشات کو, سمجھے
दीन के मिजाज को समझे, दीन को समझे। हम कब बदलेंगे, हमारे अंदर चेंजिंग कब आएगी, हम कब अमल करने वाले बनेंगे। इसलिए बुजुर्गो ये था, मैंने मुख्तसर किया अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत को मुख्तसर करके वक्त की कमी की वजह से आपके सामने पेश किया। बस अल्लाह से ये दुआ है, अल्लाह हमें भी ऐसे जज्बे अता फरमाए कि हम भी दीन के लिए कुछ कर गुजरे। वैसे आज तक किया कुछ नहीं है, लेकिन अल्लाह आगे से जज्बा दे कि हम भी दीन के खातिर कुछ कर बैठे। बुजुर्गो वक्त है, मुझे चार पांच बातें और भी करनी है कि हम दीन के खातिर कहाँ जान का नजराना पेश करेंगे, जब से हमारे हमारे लिए फजर के वक्त नींद कुर्बान नहीं होती। मस्जिदों का हाल देखो, अपने अपने महलों की मस्जिदों का। क्या रमजान के अंदर जितने लोग थे आज भी मौजूद हैं? अभी रमजान के बाद मुझे लगता है 21 आज 21 शवाल है, 21 दिन गुजरे हैं। मैं कल ये सोच रहा था परसों तरसों बुजुर्गों कि मौलाना अबू कलाम आजाद रहमतुल्लाह अलैह का फरमान मैंने रमजान के मौजू के अंदर आपके सामने कहा था कि उन्होंने फरमाया था कि रमजान के अंदर जितनी मर्जी है इबादत कर लो, जितनी ज्यादा इबादत करोगे बाकी गैर रमजान के अंदर भी ज्यादा इबादत की तौफीक मिलेगी, और जितनी कम इबादत करोगे लापरवाही करोगे तो गैर रमजान के अंदर भी इबादत की तौफीक नहीं मिलेगी। तो इनके फरमान को सामने रख कर मुझे ऐसा लगता है हमने रमजान मुबारक के अंदर लापरवाही की है, जिसकी वजह से अब इस 21 दिन गुजरे हैं, शवाल 21 या 22 है, आज 22 दिन के अंदर हमारी ये हाल है। मस्जिदों के अंदर एक इमाम साहब आगे, चार या पांच मुख्तदी पीछे। क्या रमजान ही के अंदर फजर फर्ज थी? रमजान ही के अंदर जोहर फर्ज थी? इसी के अंदर असर मगरब ऐशा फर्ज थी? बाकी महीनों के भी अंदर फर्ज है, लेकिन इनके कलाम को अबू कलाम आजाद रहमतुल्लाह अलैह के फरमान को सामने रखकर मुझे ऐसा लगता है हमने रमजान मुबारक के अंदर बड़ी कमी कोताही की है, जिसकी वजह से अभी 21 या 22 दिन गुजरे हैं, हमारे अंदर बहुत कमी आ चुकी है। इसलिए बुजुर्गों हम अपनी जानों की जानों के ऊपर रहम करें, अल्लाह के लिए क्यों अपनी जानों के ऊपर जुल्म करते हैं। तो शवाल का महीना चल रहा था, इस महीने की 15 तारीख को जंगे उहद हुई है और 17 तारीख को हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत हुई है। अफसोस कि हमें बर्थडे अपना याद है, जन्मदिन याद है, याद है फलाने वर्ल्ड कप के अंदर कितने नु कितने स्कोर लिए मारे थे, कितनी विकेटें ली थी, कितने कैचेस पकड़े थे, मगर ये नहीं पता इस तारीख को किसकी शहादत हुई है, इस महीने के अंदर कौन सा वाकया पेश आया है। इसलिए बुजुर्गों इस्लाम की तारीख के साथ जुड़ो, तारीख का मुताला करो। जब इस्लाम की तारीख के मुताला करोगे तो आपको इस्लाम की तारीख शहदा से बड़ी पड़ी मिलेगी, शहादतों से बड़ी पड़ी मिलेगी। इसलिए बुजुर्गों तारीख पढ़ो वक्त निकाल कर, सीरत पढ़ो नबी अलैहिस्सलाम की, सहाबा की कुर्बानियां पढ़ो, दीन के खातर सहाबा ने किस कदर कुर्बानियां दी हैं। तो बुजुर्गों ये थी हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत, और मैंने मुख्तसर सा वाकया करके आपके सामने पेश किया। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ऐसे जज्बात हमें भी अता फरमाए, हमें भी इस्लाम के लिए दीन के लिए कुछ कर गुजरने की तौफीक अता फरमाए। जो कहा गया सुना गया अल्लाह पाक अमल की तौफीक से फरमाए। एक दो बातें अर्ज करनी है, ऐलान समझ कर फिर आप सुन्नतें पढ़ लें कि अल्हम्दुलिल्लाह आप सब हजरा